तो आ जाइए हमारे बॉडी शॉप में मारुति की बैलेनो कार, जिसकी अगर हम बात करें तो लगभग ऑन रोड प्राइस गाड़ी का है 7,64,000 रुपए। गाड़ी फुल बॉडी पेंट है, इसलिए हम गाड़ी को लगा लेते हैं पेंट बूथ में। गाड़ी की मास्किंग करने के बाद कलर मैच किया जाता है और परफेक्टली कलर को गाड़ी पे अप्लाई कर दिया जाता है। उसी तरह से गाड़ी की दूसरी साइड को हम पेंट कर देते हैं पूरी तरह से। गाड़ी का कलर भी लगभग हमने 100% मैच किया है। तो दोस्तों एवरी कार के पेंट को शाइनिंग देने के लिए उस पे अप्लाई किया जाता है ये क्लियर, जो गाड़ी के कलर को एक अलग ही शाइन लुक देता है। चलिए देखते हैं गाड़ी कंप्लीट होने के बाद का लुक।